है। मेरा नाम बजल हेम्ब्रम है। आप कहाँ से हैं? हम निमिया घाट से हैं। क्या दिक्कत था आपको? हमको खांसी का प्रॉब्लम था। अच्छा। 3-4 दिन से खांसी था। हाँ हाँ और अपना प्रिय मित्र रूपलाल महतो जी हैं, हाँ। तो उनसे हमने चर्चा की। तो उन्होंने अल्टोस का प्रोडक्ट के विषय में बताया जी और हम उनके सलाह से अल्टोस का प्रोडक्ट हिल सिरप और तुलसी पावर जी। दोनों लिए और आगे 3-4 दिन में हमारा खांसी ठीक हो गया। विश्वास पूरा हो गया। पूरा तो विश्वास लोगों हो को गया। क्या मैसेज देना चाहते और हैं? लोगों को हम यही मैसेज देना चाहते हैं कि अल्टोस का प्रोडक्ट बहुत ही बेहतर प्रोडक्ट है। और इसके बाद फिर जो है हम अल्टोस कंपनी में आए और आने के बाद बहुत सा प्रोडक्ट हमने यूज किया और सब यूजफुल है, बेहतर बेहतर ढंग से उसका चलिए रिजल्ट सर। है। अच्छा अब सर, हाँ, आप इस प्रोडक्ट को यूज किया, अच्छा लगा। क्या इसके बदले में भी कुछ मिलता है क्या, माल पानी? हाँ, उसके बदले में हमको बीभी मिला और बीभी से हमको जो है ना अभी इनकम कूपन मिला। के रूप में, सबसे पहले कूपन के रूप में मिला। इसके बाद जो है ना आगे इनकम अभी। चलिए हाय फ्रेंड, देखते हैं कि ये बजल हेम्ब्रम जी है, खांसी से परेशान थे। ये तुलसी पावर ही सिरप लिया और ये बता रहे कि सर लेने के बाद हमको बहुत अच्छा बेहतर बेनिफिट हुआ। साथ में एक और चीज़ मैसेज दे रहा है सर, कि बोल रहे हैं कि हम इस प्रोडक्ट यूज कर करके और यहाँ से कूपन भी मिलता है और साथ में बोलता है कि इनकम भी मिलता है। तो ये बहुत बड़ा बिजनेस की रास्ता भी बता रहे हैं। तो हम चाहेंगे कि अल्टोस इंटरप्राइज लिमिटेड का प्रोडक्ट जो है उसको यूज करें अपने घर में और लोगों को बताएं। जय हिंद, जय भारत, नमस्कार, थैंक यू, जय अल्टोस।